अस्सलामुअलैकुम। शदीद खांसी हो रही है, बस इसका एक ही इलाज है। अगर आप मेडिसिन से दूर रहना चाहते हैं और शदीद गले में ख़राश भी है और खांसी शदीद है तो उसका इलाज ये है कि ये देखिए, ये जिस पत्ता और ये लौंग और ये कहवा, सही है, ये बना लें आप और इसको कहवा की तरह बनाकर पी लें। दिन में 3 से 4 दफ़ा पिएँ, इंशाअल्लाह ज़बरदस्त रिज़ल्ट आएगा आपके पास।